हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है पायल और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए 4 ऐसे ड्रिंक्स लेकर आई हूं जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेंगे, सर्दी खांसी जुकाम या किसी भी इन्फेक्शन से आपको एकदम दूर रखेंगे। तो चलिए फिर जल्दी से हम लोग शुरुआत करते हैं लेमन जिंजर टी के साथ में। इसके लिए पैन ले लिया है, उसमें हम पानी डालेंगे। हमने यहाँ पर 2 कप पानी का इस्तेमाल किया है। इसमें हम डाल देंगे अदरक। 1 इंच अदरक है जिसे हमने कूट कर डाला है। पानी और अदरक को हमें उबाल देना है। कितनी देर के लिए? सिर्फ 1 मिनट के लिए। झटपट से बन जाती है ये चाय। जैसे ही 1 मिनट हो जाएगा, इस पानी को हम छान लेंगे। पानी को छानने के बाद हम इसमें डाल देंगे नींबू का रस। मैंने आधे नींबू का रस इसमें ले लिया है, जो कि 1 कप के लिए बहुत होता है। इसके साथ ही 1 चम्मच शहद डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ही टेस्टी टी होती है ये, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो लीजिए, झटपट से तैयार हो गई हमारी लेमन जिंजर हनी टी। हमारी अगली रेसिपी है एप्पल और ऑरेंज जूस की। इसके लिए हम लोग एक ब्लेंडिंग जार ले लेंगे, उसमें हम डालेंगे 1 संतरा यानी कि 1 ऑरेंज, 1 एप्पल भी डाल देंगे। एप्पल आपको इन्फेक्शन से बचाता है। इसके साथ ही आधा हमने जिंजर यानी कि अदरक ले लिया है और 1 चम्मच शहद ले लिया है थोड़ी सी मिठास के लिए। साथ ही आधा कप पानी डाल देंगे, इसे बंद कर देंगे और अच्छे से हम इसे ब्लेंड कर देंगे। जूस जैसे ही अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा, इसे हम छान लेंगे ताकि जो भी कुछ एक्स्ट्रा पल्प है वो अलग हो जाए और हमें बढ़िया सा जूस मिल जाए। तो देखिए, जूस जो है वो हमने अच्छे तरीके से छान लिया है और छानने के बाद में हम इसे सर्व करेंगे। बहुत ही बढ़िया खट्टा मीठा सा जूस होता है। आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। हमारी अगली रेसिपी है टर्मरिक मिल्क यानी कि हल्दी वाले दूध की। इसके लिए हमने यहाँ पर पैन ले लिया है, उसमें मैंने डाला है आधा कप दूध। आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उस हिसाब से आप इसमें दूध ले सकते हैं। 1/4 चम्मच मैंने इसमें हल्दी डालकर मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें उबाल आने देंगे। लगभग 2-3 बार हमें इसे अच्छे से उबाल देना है। इसमें लगभग 2-3 मिनट का ही टाइम लगेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। 2-3 मिनट तक इसे आप अच्छे से उबाल लीजिए। 2 से 3 मिनट के बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे चीनी। 1 चम्मच चीनी मैंने डाली है। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और चीनी को मिक्स करने के बाद हम दोबारा इसमें 1 उबाल आने देंगे और जैसे ही 1 उबाल आएगा, गैस को हम बंद कर देंगे और उसके बाद हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। हल्दी वाला दूध बहुत फ़ायदेमंद होता है, ये सब हम बहुत अच्छे से जानते हैं। तो लीजिए, हमारा टर्मरिक मिल्क भी बनकर एकदम तैयार है। हमारी अगली रेसिपी है आयुर्वेदिक चाय। इसके लिए सबसे पहले हम मसाला तैयार करेंगे। 4-5 हम लोग काली मिर्च के दाने ले लेंगे। 4 से 5 हम लोग लौंग ले लेंगे। इसके साथ ही 2 हरी वाली इलायची ले लेंगे। 1 चम्मच सौंफ ले लेंगे। इसके साथ ही हम लोग ले लेंगे दालचीनी। आधा स्टिक लिया है मैंने दालचीनी का। आधी स्टिक मैंने मुलैठी की ले ली है। 1 बड़ी वाली काली इलायची ले ली है। अब इन सब को हम लोग अच्छे तरीके से कूट लेंगे। या तो आप इन्हें दरदरा पीस लीजिए या फिर इस तरीके से आप कूट लीजिए। तो देखिए, हमारा जो मसाला है वो बनकर एकदम तैयार हो गया है। ये देखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, चाय बनाते हैं। यहाँ पर हमने 2 कप पानी ले लिया है पैन में और इसके बाद हम इसमें डालेंगे सूखे हुए गुलाब के पत्ते। थोड़ा सा डाला है, लगभग 1 चम्मच। इसके साथ ही तुलसी की कुछ पत्तियाँ डाल दी हैं। 1 तेज़पत्ता डाल दिया है। जो मसाला हमने कूटा था वो डाल दिया है और 1/4 चम्मच सौंठ यानी ड्राई जिंजर पाउडर डालकर इसे हम मिक्स कर देंगे और इसे तब तक उबालेंगे जब तक ये पानी जो है वो आधा नहीं हो जाता, ताकि इस पानी में जितने भी फ्लेवर्स हैं, जितनी भी चीज़ें हमने डाली हैं, उन सबका फ्लेवर इस पानी में आ जाए। ये चाय जो होती है ये बहुत स्वादिष्ट होती है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए, पानी जो है वो आधा हो गया है। जैसे ही पानी आधा होगा, हम इसमें दूध डाल देंगे आधा कप। उसके बाद दूध को भी हम 2-3 बॉयल तक उबाल लेंगे, यानी 2-3 मिनट तक हम दूध को और उबाल लेंगे।
2-3 बार अच्छे से उबालने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद हम इसे छानेंगे। लेकिन छानने से पहले हमें इसमें मीठे के लिए डालना है गुड़। मैंने यहाँ पे गुड़ का पाउडर डाला है। आप चाहें तो चीनी भी डाल सकते हैं, अब ये आपके ऊपर है। और इसे हम छान कर अच्छे से मिक्स कर देंगे और लीजिए हमारी आयुर्वेदिक चाय बनकर एकदम तैयार है। आई होप ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में इसे शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और उसके बाद जो बेल आइकन आएगा उसे भी ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।